नागौर जिले के ग्राम पिपलिया निवासी मुकेश पुत्र गोपाल गुर्जर की सूरजकुंड में निर्माणाधीन एक रिसोर्ट में वेल्डिंग का काम करते समय करंट लगने से दुखद मृत्यु हो गई। जानकारी के अनुसार मुकेश ठेकेदार के अधीन रिसोर्ट में वेल्डिंग का काम कर रहा था, तभी वह करंट की चपेट में आ गया। उसे तत्काल पुष्कर हॉस्पिटल ले जाया गया, जहां चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। घटना की सूचना मिलते ही पुलिस और परिजन हॉस्पिटल पहुंच गए। पुलिस ने मृतक के शव को चीरघर में सुरक्षित रखवा दिया है और मामले की जांच शुरू कर दी है।